मुजफ्फरनगर खतौली रेलवे स्टेशन पर रेलवे विभाग की बड़ी लापरवाही सामने आई। यहाँ दिन भर खुली पटरी पर ट्रेन दौड़ती रही। क्षेत्रीय विधायक द्वारा रेलवे अधिकारियों को जमकर क्लास लगाई गई। वहीं रेलवे के सूत्रों के अनुसार खतौली स्टेशन के पास कार्य किया जा रहा है, जिसके चलते वहाँ एक पटरी को पर जोड़ एक साथ रखने के लिए लगाए जाने लोहे की एंगल को दोनों ओर हुक अलग नजर आए। वहीं रेलवे विभाग द्वारा अधिकारियों को इस संबंध में भनकता नहीं लगी। इस संबंध में सूचना मिलने पर मौके पर पहुंचे भाजपा के विधायक विक्रम सिंह ने विभाग को कर्मचारियों को जमकर फटकार लगाई गई। उत्तर के लिए यही है या ये एक लाइन वाली है, तो इस पे भी जो है ऐसा ही है और इस पे भी ऐसा ही है। तो इसलिए क्वेश्चन दिया जा रहा है 40 से ज़्यादा नहीं जाएगी उत्तर इस पे जब तक फिट ना करें। ठीक स्टेशन पर आना हुआ, क्या मामला था? मैं तो लखनऊ से आ रहा था। कार्यकर्ताओं ने बताया कि रेल की पटरी की प्लेटें हटी हुई हैं और यहाँ से ट्रेनें जा रही हैं। उत्कल ट्रेन गई, पहले भी हादसा हुआ था बहुत बड़ा, बहुत लोग मारे गए थे। तो ये रेलवे विभाग की लापरवाही समझता हूँ मैं। रेलवे स्टेशन से जो स्टेशन मास्टर है उससे बात हुई, उसने कहा काम चल रहा है, लेकिन काम चलने से पहले ट्रेनें गई, कोई भी हादसा हो सकता था। तो इनको कहा गया है भाई जब तक काम चले कोई ट्रेन जानी नहीं चाहिए, कोई हादसा हो जाए तो इसके जिम्मेदार कौन होगा। तो हमारे लिए नागरिकों की जान आवश्यक है, उनकी सुरक्षा होनी चाहिए और ऐसी लापरवाही ठीक नहीं है, ये होनी नहीं चाहिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।